but we offer, of course, a range of courses across the institution in any area you can think of. And we'll be very happy to take any questions afterwards. Thank you. I'll pass it on to Rob now. Hi everyone, my name is Rob Hurwitz. I'm the Head of International Recruitment at Birmingham City University. I just want to say how great it is to see you all here today, not least because my role is to help the student journey from being here in India to actually enrolling and eventually graduating at BCU. And I've been at BCU now for over 10 years, and I've seen the development of the relationship between BCU and India in that time. So it now growing from, well, previously being relatively small numbers 10 years ago, to now being the number one market for BCU, and we now have over 2,000 Indian students studying with us. Thank you. Thank you. Yes, ma'am. First of all, namaste, and thank you. Aap sab time nikal ke yahan pe hame milne ke liye aaye. I think it is an honor and a privilege for us that not just our academic team, all the way from the UK, but our pro vice chancellor has also come to address students, to talk to people, to educate them about opportunities in the world, opportunities in the UK, opportunities in Birmingham City University. मेरी कॉलेज ने ऑलरेडी बहुत कुछ बता दिया है बी सी यू के बारे में, एंड आई एम श्योर अभी तक स्टूडेंट्स को थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग आ गया है वाई बी सी यू इज सो अमेजिंग. हम इसके आगे भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ आज करने वाले हैं. वी हैव अ पैनल डिस्कशन, उसके बाद हम एक बी सी यू ओपन डे होस्ट कर रहे हैं आज दिल्ली में, और कुछ ही दिनों में हम एक वडोदरा में भी एक बी सी यू ओपन डे होस्ट करेंगे जहाँ स्टूडेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटी है टू कम डाउन, मीट द एकेडमिक्स डायरेक्टली, उनसे अपनी प्रोफाइल्स चेक करवा सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं व्हाट प्रोग्राम्स सूट्स देम द बेस्ट अकॉर्डिंग टू देयर प्रोफाइल. And they can also get an on-spot offer letter, which is the best thing about this opportunity that we have created. So main sare students ko ye encourage karna chahungi that if you are interested to study abroad, if you are interested to know more about BCU, about us, about our courses, about the facilities and everything that we offer, come down, see us personally, and we would love to see you. And of course, we are talking and focusing on our upcoming September 24 intake, which is a priority for us. So कोई भी अगर जाना चाहता है सितंबर 24 इनटेक में टू बर्मिंगम सिटी यूनिवर्सिटी, वी आर वेटिंग फॉर यू विद ओपन आर्म्स. प्लीज डू कम टू अस एंड वी वुड लव टू गाइड यू एंड सपोर्ट यू फर्दर. थैंक यू सो मच. हमारा एडमिशन हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत सिंपल है. हमारे पास दो तरीके के कोर्सेज होते हैं, अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट. अगर एक स्टूडेंट को अंडर ग्रेजुएट डिग्री ज्वाइन करनी है, उनके ट्वेल्थ में 60% या अबव होने चाहिए फॉर देम टू बिकम एलिजिबल. एंड इफ अ स्टूडेंट वॉन्ट्स टू स्टडी अ पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री विद अस, दे शुड हैव अ रिक्वायर्ड मोर देन 55% or 55% in their bachelor's. We have over 1,000 courses ranging between undergraduate to postgraduate degree. So har student ko ek wo program zarur milega jo wo dekhna chahte hain, jo wo padhna chahte hain. Options India mein bhi bahut hain, but ek limitation ho jati hai. Aap hame pata hai Indian curriculum bahut strong hai, bahut acha hai, and I think wo ek stepping stone hai ek student ke liye to be ready for the future for international education. There bahut difference hai इंडिया में जैसे पढ़ाया जाता है और ग्लोबली इंटरनेशनली जैसे पढ़ाया जाता है. एंड आई थिंक दैट एक्सपीरियंस वो हर स्टूडेंट को अपनी लाइफ में एक बार जरूर लेना चाहिए टू अंडरस्टैंड एजुकेशन ओवरसीज इज व्हाट एग्जैक्टली एंड हाउ डज इट प्रिपेयर यू फॉर योर फ्यूचर, हाउ डज इट प्रिपेयर यू फॉर योर करियर. स्किल सेट एक वर्ड है जो हमें बहुत सुनने को मिलता है जब हम यूके के बारे में बात करते हैं, दैट डू यू हैव द स्किल्स. एक यूनिवर्सिटी, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी, वो स्किल सेट बच्चे को प्रोवाइड करती है फॉर देम टू बी फ्यूचर रेडी. हमें यहाँ पे मिलती है एजुकेशन, वहाँ पे जाके मिलता है स्किल सेट, एंड दैट इज़ व्हाट वी टॉक अबाउट, दैट इज़ व्हाट वी वांट स्टूडेंट्स टू बी अवेयर अबाउट. आई थिंक बहुत कुछ खास है, जैसे बच्चों ने ऑलरेडी सुना है, एक यूनिवर्सिटी जिसकी प्रो वाइस चांसलर खुद आ रही है यहाँ तक आपको गाइड करने के लिए, आप समझ सकते हैं जो सपोर्ट आपको मिलेगा यूके में जाकर, जब यूनिवर्सिटी पूरी खुद उठ के आई है यहाँ पे आपको गाइड करने के लिए, जो बच्चों को आई थिंक ढंग से नहीं मिल पाती है. और वो गाइडेंस बहुत ज़रूरी है हर स्टेज पर, हर बच्चे को नहीं पता होता है मुझे क्या करना है. किसी को बचपन नहीं पता नहीं होता है कि मुझे बड़े होकर डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है, मैं क्या करूँगा. और अगर वो एक राइट गाइडेंस, एक कोई हाथ पकड़ के आपको लेके जा सके, वो उससे बड़ी चीज़ कोई नहीं होती है. एंड वही हम करना चाहते हैं थ्रू दिस प्रेस कॉन्फ्रेंस और आगे भी जो हम इवेंट्स कर रहे हैं. अभी 4 दिन के हमारे इवेंट्स हैं, दिल्ली में हैं, गुजरात में हैं. हम वही करना चाहते हैं और एक बच्चों को मैसेज देना चाहते हैं कि यार देखो, ये मत सोचो कि मेरे पास शायद इंडिया में पढ़ने के अलावा कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है. फ़ीस स्ट्रक्चर भी आजकल जो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में होता है वही फ़ीस स्ट्रक्चर भी है, पर अपॉर्चुनिटीज़ कहीं ज़्यादा हैं, कहीं ज़्यादा. हमारी यूनिवर्सिटी की रैंकिंग टॉप 7th आती है यूके में एम्प्लॉयबिलिटी के लिए. आपको अगर जॉब चाहिए, आपको चाहिए मैं लंबा टाइम रह सकूँ, सेटल हो जाऊँ, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ है. 2 साल का स्टे बैक है यूके में डिग्री के बाद, काफ़ी कुछ है.
बहुत ज़्यादा हर चीज़ आपकी, सबसे पहले तो आपकी जर्नी यहाँ से लेके वहाँ तक की बहुत ईजी. हमारी एक पूरी इंडिया की टीम है जिसको मैं लीड कर रही हूँ, अबाउट 9 पीपल इन इंडिया जो आपको हर स्टेप पे गाइड करेंगे. एक बार आप पहुँचते हैं यूके, आप पहुँचते हैं कैंपस पे, एकेडमिक्स जैसे आपने उनसे सुना, आपको हर स्टेप पे गाइड करेंगे. 24/7 आपके लिए अवेलेबल है एंड छोटे बैचेज में आपको पढ़ाया जाएगा ताकि ऐसा नहीं आपको एक अपॉर्चुनिटी ना मिले कि यार मैं इतने सारे बच्चे में हाथ खड़ा करके कुछ पूछ भी सकता हूँ या नहीं, तो एक वो अपॉर्चुनिटी मिलेगी. दूसरी, करियर रेडी, जॉब रेडी, प्लेसमेंट्स हमारे कैंपस पे से होती है. एम्प्लॉयबिलिटी के लिए हम बहुत ज़्यादा हाईली रैंक है. CV बनाना, इंटरव्यू के लिए रेडी करना, कंपनीज में अप्लाई करना, इंटरव्यू अपीयर करना, ये सारी हैंड होल्डिंग यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है. तो बच्चे को सिर्फ क्या करना है, गोल अपने एक दिमाग में रखना है कि हाँ भाई मैंने जाना है, मैंने अपना करियर बाहर बनाना है और वो आए. दैट्स इट. ब्लेम करूंगी यहाँ पे हमारी बॉलीवुड को. आई थिंक बचपन से हमने टीवी में, पिक्चरों में लंदन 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 देखा है. हमें पता नहीं होता है कि यार यूके में और भी जगहें हैं. जैसे इंडिया में हम दिल्ली की बात करें, हम बॉम्बे की बात करें, हर सिटी की अपनी स्पेशलिटी है. वैसे ही अगर हम यूके की बात करें, बहुत बड़ा है, हर सिटी की अपनी क्वालिटी स्पेशलिटीज़ है. लंदन ठीक है, बट जैसे हम बोलते हैं यूके में कि लंदन का बबल ना बर्स्ट हो गया है, लोगों को समझ में आ गया है कि यार यहाँ बहुत महंगाई है, यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, लिमिटेशंस हैं, आपको रहने खाने के लिए भी बहुत मुश्किल होगा. तो व्हाई नॉट लुक फॉर अदर ऑप्शंस. एंड जब वी लुक फॉर अदर ऑप्शंस, बर्मिंघम नंबर वन पे आता है. सेकेंड लार्जेस्ट सिटी ऑफ यूके, द हाईएस्ट यंगेस्ट पॉपुलेशन, सबसे ज़्यादा यंगस्टर्स बर्मिंघम में मिलेंगे. जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिए हब है, बर्मिंघम को बोला जाता है द जॉब कैपिटल ऑफ यूके. सो अगर आप ये सारी चीज़ें देखें एंड प्लस अफोर्डेबिलिटी, हर तरीके से बर्मिंघम वो सारे बॉक्सेस टिक करता है जो बच्चे के दिमाग में होते हैं कि हाँ मुझे ये सब कुछ चाहिए. क्योंकि हर समय हम सबसे पहले कंट्री फाइनलाइज करते हैं, फिर हम एक यूनिवर्सिटी. तो अगर हम कंट्री यूनिवर्सिटी हर तरीके से देखें, आई थिंक BCU, बर्मिंघम सिटी यूनिवर्सिटी, सारे वो बॉक्सेस एक बच्चे के और पेरेंट के दिमाग में टिक कर देगा कि हाँ मुझे ये भी मिल गया, मुझे ये भी मिल गया, मुझे स्कॉलरशिप भी मिल गई, मुझे अच्छी रीजनेबल फीस स्ट्रक्चर भी मिल गई और बहुत सपोर्टिव टीम और एकेडमिक्स मिल गए जो मेरे बेटे का और बच्चे का ध्यान रखेंगे. थैंक यू फॉर दैट. माय नेम इज डॉक्टर ब्रूस विल. आई हैव वर्कड एट बर्मिंघम सिटी यूनिवर्सिटी फॉर अबाउट 10 इयर्स. My current role is I'm head of the Graduate School of Management. The Graduate School of Management has an exciting range of courses, and we have programs that are like International MBA, which resonate very strongly with the Indian market. We also have an MSc Management suite that's got 4 pathways. So we have an MSc Management in International Business program, MSc Management in Entrepreneurship program, MSc Management and Finance program, and an MSc Management and Marketing program. So exciting range of programs. Because my role is to manage the Graduate School of Management, so it's all masters and doctoral students. And master's students, international students, particularly proliferate among master's students. So I would say about 90% of the students in my Graduate School of Management are international. They're from a lot of different countries. India, of course, Pakistan, Bangladesh, Nigeria, Ghana, countries in the Middle East.